दोस्तों, हाँ अगर चाय में शक्कर ना हो तो पीने का क्या मजा। वाह वाह। दोस्तों, चाय में शक्कर ना हो तो पीने का क्या मजा। वाह वाह। और लाइफ में फैमिली ना हो तो जीने का क्या मजा। वाह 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 वाह, मजा कर दिया रे नंदी ने तो। यू कह रही लाइफ में फैमिली ना हो तो जीने का क्या मजा। तो ये सब हमारी फैमिली है और चाय पी लो। तो मैडम या तो सभी जाने कि लाइफ में फैमिली नहीं हो तो रंडवा रंडवा रोता भरे। सब जाने या तो रंडवान की जिंदगी कैसी रहे। वाह, क्या चाय। अंदा वो लाइफ में फैमिली हो वो जरूर नहीं तो रंडवान का ही रोता भरो पे कहीं को नकब नहीं आ बंदे भैया। अंदा वो हाँ चाय पी लो। चाय तो बहुत स्वादिष्ट बनी है। मैंने बनाई। हाँ अब थोड़ा बहुत इनाम तो दे चाय बना पायो तेबे। लो, ये इनाम ले लो, वापस ले लो चाय। एटी चाय में दे रही। हाँ ए छोरा टप्पा, कहीं बना रही हूँ वीडियो। ऐसा वीडियो। तो रुको जरा, सबर करो। यार तू खासवा मत कर यार, वो कचरा बात कह दी था से। और खांसी आ गई थोड़ी। थोड़ा बहुत इलाज मिलाज करा ले और गोले मोले काट दे मारो मातो मत चक्र बन खड़ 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 कर दिमाग खराब कर दियो तेने मारो। देखो तो छोरा, और खांसवा भी नहीं दे रही मुझे। खासा का घोड़ा घोड़ी इनका एक ये अभी कहीं बात है। चल अस्पताल में लेट नहीं थे। और भेंडी यार पहली चीज तो सरकार में कह रही है कि कहीं कहीं एक हफ्ता से ज्यादा अगर खांसी चले नहीं तो अस्पताल में जांच कराओ। हाँ और यूं करी खड़ खड़ मुंडी तोड़ देगी क्या देखो। में बस थूकाड़ा उड़ाती। तो करी मुंडी तोड़ दूंगा इलाज भी मत करवाओ। हाँ मर तू तो मर खा तू। अरे यार दोस्तों, ये कैसे लोग हैं बड़े बड़े देशों कहाँ से आ जाते हैं ये लोग। हाँ, इलाज करवा केरियस में करी मत करवा तू तो मैं कहीं लेना मैं आज जो जा रही हूँ। जाओ जाओ। कहाँ से आ जाते हैं ये लोग।